It's time to sleep. Oh, sure. Morning happened. It feels like a second since I closed my eyes. Yes, it really does. बेटे से ऐसे तो चला दो, सोने का टाइम हो गया. चलो. अबे पिछले आधे घंटे से ऐसे ही चल रहा है. अगर 12 वॉट के हिसाब से बिजली है तो मेरे 50-60 रुपये तो बन चुके हैं अभी तक. बंद कर भाई, ऐसी जल्दी से बंद कर, लुट जाएगा. जल्दी कर. इस मोटे का तो कोई एहसास ही नहीं है. अब सुकून की नींद आएगी ना. इसी ने बंद कर दिया. इतनी गर्मी लग रही है, सीने में नहा रहा हूँ मैं. अब्बू ने किया होगा यार. जितना भी वक्त ये हमने जैसे भी साथ गुजारा, मेरी खुशी का आलम तूने कभी ना जाना. मेरे लिए हर एक पल था जैसे मौज मनाना. दिल की गहराई